मैं कॉफ हूँ, गले के अंदर एग लेता हूँ, बर्निंग स्क्रैचिंग सब मैं करता हूँ। अब फुल डैमेज मोड ऑन। वॉइस क्रैक हो रही है, गला पूरा रेड हो गया। हर कॉफ एक डायरेक्ट हिट है। बट वेट, ऊपर से कुछ आ रहा है। मैं सॉल्ट वाटर हूँ, हल्दी के साथ आया हूँ। इरिटेशन धोता हूँ, गले को हील करता हूँ। मैं क्लोव हूँ, मिश्री के साथ काम करता हूँ। थ्रोट को सूद करता हूँ, कॉफ को वीक बनाता हूँ। मैं जिंजर टी हूँ, जिंजर क्लोव सिनेमन पाउडर म्यूकस तोड़ता हूँ और कॉफ को बाहर भगाता हूँ।